नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल डंके की चोट पे में आपका तहे दिल से स्वागत है। और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे गले की खराश और खांसी से तुरंत राहत पाने के लिए 6 घरेलू नुस्खे के बारे में। इस वीडियो को लास्ट तक देखें। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारे YouTube चैनल डंके की चोट पे तुरंत सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव जानकारी वाले वीडियो रोज लेकर आते रहते हैं। गर्मी हो या सर्दी, गले की खराश कब आपको अपनी गिरफ्त में ले लेगी पता ही नहीं चलेगा। इससे गले में दर्द और सूजन आ जाती है, जिससे आपके प्रतिदिन करने वाले कार्य में बाधाएं आती है और आप पूरे दिन परेशान रहते हैं। गर्मी हो या सर्दी, गले की खराश कब आपको अपनी गिरफ्त में ले लेगी पता ही नहीं चलेगा। इससे गले में दर्द और सूजन आ जाती है, जिससे आपके प्रतिदिन करने वाले कार्य में बाधाएं आती है और आप पूरे दिन परेशान रहते हैं। इन बाधाओं से बचने के लिए आजमाएं 6 आसान से घरेलू नुस्खे जो दिला सकते हैं आपको गले की खराश से राहत। नमक के गुनगुने पानी से गरारे। अगर गले में खराश लग रही है तो नमक के गुनगुने पानी से गरारे करना सबसे पुराना और सरल उपाय माना जाता है। नमक एंटीबैक्टीरियल होता है, जिससे गले की खराश को आसानी से दूर किया जा सकता है। 1/4 नमक की चम्मच को गुनगुने पानी में डालकर उसके दिन में 3 सेकंड 4 बार गरारे करने से गले की खराश से राहत पाया जा सकता है। हल्दी का दूध। गले की खराश से राहत पाने के लिए दूध में हल्दी मिलाकर पीने की प्रक्रिया प्राचीन भारत से चली आ रही है। हल्दी का दूध पीने से आपके गले में खराश से हुई सूजन और दर्द दोनों से आसानी से राहत पाई जा सकती है। आयुर्वेद में हल्दी के दूध को प्राकृतिक एंटीबायोटिक के नाम से भी जाना जाता है। हर्बल चाय। डॉ. वसंत लैद द्वारा लिखित आयुर्वेदिक होम रेमेडीज बुक में कहा गया है कि अदरक, दालचीनी, लिकोरिस को 1 गिलास पानी में 5 सेकंड 10 मिनट मिलाने के बाद उसके मिश्रण को दिन में 3 बार पीने से गले में हुई खराश से आसानी से छुटकारा पाया जा सकता है। शहद। आप गले की खराश से राहत पाने के लिए अदरक का काढ़ा बनाकर भी पी सकते हैं। इसके अलावा 1 गिलास गर्म पानी में 1 चम्मच शहद और नींबू का रस मिलाकर दिन में 3 बार पीने से भी सूखी खांसी से आराम पाया जा सकता है। शहद हिपेटोनिक ऑस्मोटिक हाइप्रोनिक ऑस्माटिक की तरह कार्य करता है, जो गले की सूजन और दर्द को खत्म करने में मदद करता है। सेब का सिरका। सेब का सिरका एक तरह का एसिड होता है जो गले की खराश से जन्मे बैक्टीरिया को खत्म करता है। इसके साथ साथ ये बलगम का भी निवारण करता है। 1 चम्मच एप्पल विनेगर को अपनी हर्बल चाय में मिलाकर पीने से और 1 चम्मच विनेगर को ही पानी में मिलाकर गरारे करने से बलगम से छुटकारा पाया जा सकता है। लहसुन। लहसुन में सल्फा आधारित यौगिक इलेसिन पाया जाता है, जो बैक्टीरिया को खत्म करता है। लहसुन का एक पीस गाल और दांतों के बीच दबाकर टॉफी की तरह चूसने से गले की खराश और खांसी से राहत पाई जा सकती है। उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर जैसी जगहों पर शेयर करना ना भूलें। और अगर आपके मन में इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना ना भूलें, हम जल्द से जल्द जवाब देंगे। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं या अभी तक हमारा YouTube चैनल डंके की चोट पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि रोजाना हम आपके लिए ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी वाले वीडियो लेकर आते रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।